Welcome to all students, myself O.P. Vadara, Assistant Professor Crop Physiology, Department, Faculty of Agriculture and Veterinary Science, Jyoti Vidyapeeth, Women's Institute, Jaipur. Today we discuss about our topic is photosynthesis. Mainly photosynthesis is one important process involved in plants, in which plant synthesize food इन द फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स मेनली कार्बोहाइड्रेट के रूप में जो प्लांट है अपना भोजन का निर्माण फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है उसके द्वारा करते हैं. इसके अंदर मेनली जो ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन प्रोसेस है टू प्रोसेस इन्वॉल्व होती है. फोटोसिंथेसिस ए वाइटल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस वेयर इन द क्लोरोप्लास्ट ऑफ ग्रीन प्लांट्स सिंथेसिस शुगर बाय यूजिंग वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड इन द प्रेजेंस ऑफ लाइट. Photosynthesis literally means synthesis with the help of light. Examples, plant synthesize organic matters, carbohydrates in the presence of lights. Photosynthesis is sometimes called as carbon assimilation. Assimilation means absorption into the systems. This is represented by the following traditional equations. Equations is under 6CO2 plus 12H2 in the presence of light, green pigment, chloroplast, and visible lights 600 nanometers to 720 nanometers. Mainly, if the conversion into 6O2 plus C6H12 or 6 glucose or carbohydrates. During the process of photosynthesis, the light energy is converted into the chemical energy. And is stored in the organic matters, which is usually carbohydrates. One molecule of glucose, for instance, contains about 686 kilocalorie energy. CO2 and water constitute the raw materials for this process, and oxygen and water are formed as a byproduct during photosynthesis. Scientist Stephen Hales 1727 first explained the relationship between sunlight and leaves, and sex 1887 established the stars was the visible product of photosynthesis. Photosynthesis apparatus in which the chloroplast in green plants constitutes the photosynthetic apparatus. In higher plants, the chloroplast is discolored in shelf. Its length is 4 to 6 microns, and its thickness is 1 to 2 microns. The chloroplast is bounded by two unit membranes of approximately 15 angstrom thickness and consists of lipid and protein. The thickness of two membranes include the space enclosed by them, approximately 300 angstroms. One angstrom is equal to 0.1 centimeters. Internally, the chloroplast is filled with hydrophilic matrix called as stroma. Mainly, a chloroplast के अंदर जो hydrophilic matrix बना रहता है, उसको अपन stroma बोलते हैं. And embedded with grana, इसके अंदर जो grana है, वो तैरता हुआ पाया जाता है. Each grana consists of 5 to 25 disc grana lamellae. Mainly, each grana उसका जो निर्माण है, 5 to 25 disc shape जो lamellae होती है, जिसको अपन thylakoids बोलते हैं. Placed on above other likes the stacks of points. As like जैसे सिक्कों का जो ढेर होता है उसी कोटिंग में जो थैलेकोट्स हैं उनका द्वारा जो ग्रेना उसका प्रोसेस होता है. Each grana lamellae of thylakoid enclose a space called loculus. Mainly जो थैलेकोट्स है उसके अंदर enclose space होता है जिसको अपन loculus बोलते हैं. And thylakoid membranes consist of alternating layer of lipids and proteins. Thylakoids membrane उसका भी formation है वो lipids और protein के alternate layers के द्वारा होता है. Some of the grana lamellae of thylakoids of grana are connected with thylakoids of other grana. Mainly जो grana है उनका जो attachment है वो lamellae होती है उसके द्वारा होता है. एक दूसरे जो one और other जो grana है उसका आपस में connect. By somewhat thinner stroma lamellae or red membranes, chlorophyll and other photosynthetic pigments are confined to grana. The chlorophyll, the chlorophylls are the site of photochemical reactions. Mainly the photochemical reactions are mainly chlorophyll can complete with the photosynthetic pigments are three types. Mainly three types of photosynthetic pigments are chlorophylls, carotenoids, and phycolines.
क्लोरोफिल्स एंड कैरोटीनॉइड्स आर इनसॉल्युबल इन वाटर्स, मेनली ये वाटर के अंदर डिजोल्व नहीं होते हैं क्लोरोफिल एंड कैरोटीनॉइड्स, बट कैन बी एक्सट्रैक्टेड ओनली विद ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स सच एज एसीटोन, पेट्रोलियम ईथर्स एंड अल्कोहल. ये मेनली पेट्रोलियम ईथर्स अल्कोहल और एसीटोन के अंदर डिजोल्व हो जाते हैं. फाइकोबिलियंस आर सॉल्युबल वाटर, फाइकोबिलियंस वाटर के अंदर डिजोल्व हो जाती है. Carotenoids include carotene and xanthophylls. Carotenoids के अंदर mainly two जो carotenoids and xanthophylls हैं उसको include किया गया है. The xanthophylls are also called as carotenoids. Xanthophylls को अपन also जान सकते हैं carotenoids के नाम से. Chlorophylls mainly green pigments. Chlorophylls are magnesium porphyrin compounds. The porphyrin ring consists of four pyrrole rings joined together by carbon hydrogen bridges. Long chains carbon atoms called as phytol chains attached to porphyrin ring, eight pyrrole ring fourth positions. The chemical structure of chlorophylls A and chlorophyll B are well established. The molecular formula for chlorophyll A C15H72O5N4Mg and chlorophyll B molecular formula C55H70O6N4Mg. Both of them consist of magnesium porphyrin head, which is hydrophilic in nature, and a phytol 10, which is lipophilic in nature. So, mainly, इसके अंदर जो two head और जो tail part है, उनकी जो characteristics है, वो mainly difference होती है. Mainly, जो phytol 10 है, वो और इसका जो head है, उनकी जो nature है, वो अलग-अलग पाई जाती है. तो इस प्रकार मेनली जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं उनके अंदर मेनली जो हेड और टेल है उनकी जो एफिशिएंसी है या जो उनका करेक्टरिस्टिक्स है उसके अकॉर्डिंग मेनली जो क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी है उसमें सम डिफरेंस पाया जाता है. द टू क्लोरोफिल डिफर बिकॉज इन क्लोरोफिल बी थ्री देयर इज सी एच ओ ग्रुप इंस्टेड ऑफ सी एच थ्री ग्रुप. मेनली जो क्लोरोफिल बी है उसमें मेनली जो एल्काइड ग्रुप है उसकी प्रेजेंस होती है, बट इन क्लोरोफिल ए के अंदर जो मेथिल ग्रुप है वो थर्ड पोजिशन कार्बोनेट एंड पाइरोल रिंग सेकंड से प्रेजेंट पाया जाता है. क्लोरोफिल इज फॉर्मड फ्रॉम फोटो प्रोटोक्लोरोफिल लाइटस. द प्रोटोक्लोरोफिल लैक्स टू हाइड्रोजन एटम्स एंड वन इज सेवंथ एंड एट कार्बन एटम्स इन पाइरोल रिंग फोर्थ. इस प्रकार मेनली जो इनकी क्लोरोफिल कंटेंट्स है उसके अंदर मेनली जो प्रोटोक्लोरोफिल्स है उसमें टू हाइड्रोजन की मेनली कमी पाई जाती है, मेनली सेवंथ और एट कार्बन एटम्स इन पाइरोल जो रिंग्स होती है फोर्थ. कैरोटीनॉइड्स येलो और ऑरेंज ऑरेंज पिगमेंट्स होते हैं. कैरोटीन्स मेनली कैरोटीन्स आर हाइड्रोकार्बन्स विद ए मॉलिक्यूलर फॉर्मूला C40H56. Xanthophylls also called as carotenoids. They are similar to carotenes but differ in having two oxygen atoms in the form of hydroxyls or carboxyl groups. इसके अंदर मेनली जो two hydrogens हैं, वो मेनली ज़्यादा पाए जाते हैं. The molecular formula is mainly xanthophylls या carotenoids C40H56NO2. The role of carotenoids is absorption of light energy and transfer the light energy to chlorophyll molecules. Mainly इसका जो major role होता है वो एडजॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी उसको एडजॉर्प्शन करने का काम करते हैं. ट्रांसफर लाइट एनर्जी टू क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल्स. दे आल्सो प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन प्रिवेंटिंग फोटोडायनेमिक डैमेज विद द फोटोसिंथेटिक एपरेटर. मेनली इनका जो वर्क है वो फोटोसिंथेटिक डैमेज इंपॉर्टेंट डैमेज मेनली जो डैमेज होता है लाइट एडजप्शन लाइट जो एनर्जी है उससे मेनली जो प्रिवेंशन प्रोडक्शन है उसको मेनली वर्क करने का काम भाई कैरोटीनॉइड्स के द्वारा किया जाता है. फोटो डायनेमिक डैमेज इज कॉज बाई ओ टू मॉलिक्यूल्स विच इज वेरी रिएक्टिव एंड इज केपेबल ऑफ ऑक्सीडाइजिंग होल रेंज ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड सच एज क्लोरोफिल्स एंड दे आर बाई मेकिंग देम अनफिट फॉर देयर नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फंक्शंस. तो मेनली जो जेंथोफिल्स है कैरोटीनॉइड्स है उनका एक इम्पोर्टेंस रोल्स होता है कि ये मेनली जो ऑटोमोटिव मॉलिक्यूल्स के द्वारा मेनली जो फोटोसिंथेटिक एपरेटस है वो डैमेज हो जाता है उनसे मेनली प्रिवेंशन करने का काम किया जाता है.
Pygobilins red and blue pigments होते हैं. These also contain four viral rings, but lack Mg and vital cells. Mainly इनके अंदर viral rings तो present होती है, but जो magnesiums और जो vital cells है वो absent पाए जाते हैं. तो इस प्रकार mainly जो different जो chlorophyll contents है, chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C, chlorophyll D and chlorophyll E. तो इनकी जो presence है वो different से mainly blue green cell की या plant के अंदर पाई जाती है. Location of photosynthetic pigments in chloroplast. The photosynthetic pigments are located in grana. Protections of chloroplast. Mainly जो photosynthetic pigments है उनकी जो locations है वो grana के अंदर presence होती है, और ये mainly जो chloroplast है उसका protection का काम करते हैं. They are present in the thylakoid membranes or membranes of grana laminae. The membrane of thylakoids is made up of protein and lipids. और जो इसका made up है वो mainly lipids और protein दोनों के द्वारा होता है. तो इस प्रकार मेनली जो लाइट रिएक्शन है उसका जो कन्वर्जन है वो मेनली केमिकल्स एनर्जी के अंदर होता है. तो क्लोरोफिल्स ए है उसकी जो प्रेजेंस है वो मेनली ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट्स एक्सेप्ट बैक्टीरिया. बैक्टीरिया को छोड़कर मेनली ऑल जो फोटोसिंथेटिक प्लांट्स है उसके अंदर मेनली क्लोरोफिल ए पाया जाता है. क्लोरोफिल बी हायर प्लांट्स एंड ग्रीन एल्गी है उसके अंदर प्रेजेंस होता है, बट क्लोरोफिल सी डाइटम्स एंड ब्राउन एल्गी के अंदर प्रेजेंट पाया जाता है. क्लोरोफिल डी प्रेजेंस इन डेड एल्गी एंड बैक्टीरिया. क्लोरोफिल्स ए बी सी डी एंड ई पर्पल एंड ग्रीन बैक्टीरिया होते हैं, बट कैरोटीनॉइड्स से मेनली इसकी जो फोटो फॉर्म्स है उसके अंदर ये प्रेजेंस होता है अल्फा एंड बीटा. इसकी जो प्रेजेंस है वो मेनली हायर प्लांट्स और एल्गी इन दोनों के अंदर मेनली ये प्रेजेंट पाया जाता है. एंड जेंटोफिल्स हायर प्लांट्स एंड एल्गी. ल्यूटिन्स एक कैरोटीनॉइड्स है उसका फॉर्म्स है ग्रीन लीव्स एंड ग्रीन एंड डेड एल्गी के अंदर ये पाया जाता है. एंड वायलोजेंथिन्स ग्रीन लीव्स के अंदर पाया जाता है. फ्यूकोजेंथिस मेनली ब्राउन एल्गी के अंदर पाया जाता है. एंड फाइकोबिलियंस फाइकोसाइनिन और फाइकोजेंथिन एंड एलो फाइकोसाइनिन इसके डिफरेंट टाइप है. मेनली फाइकोसाइनिन ब्लू ग्रीन एल्गी एंड टेल एल्गी के अंदर प्रेजेंट होता है, बट फाइकोएरिथ्रिन ब्लू ग्रीन एल्गी एंड टेल एल्गी एंड एलो फाइकोसाइनिन ब्लू ग्रीन एंड रेड एल्गी. तो ये थ्री जो फाइकोबिलियंस है वो मेनली ब्लू ग्रीन और रेड एल्गी है उसके अंदर मेनली प्रेजेंट रहते हैं. mainly the light, the chief source of light energy for photosynthesis is sun. mainly sun के द्वारा mainly जो light energy है वो एक chief source है plant के लिए. the solar radiations or solar energy passes through the space and reaches the earth from the electromagnetic radiations. विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में mainly जो sun की light है वो earth तक receive होती है with waves of very length. mainly इनकी जो length है वो different different होती है. the various portions of electromagnetic spectrum are gamma rays. तो मेनली जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है उसका जो वेरियस पोर्शन है वो मेनली गामा रेज है, अल्ट्रावायलेट रेज है, विजिबल रेज है एंड इंफ्रारेड है. द वेवलेंथ ऑफ थ्री रेज रेंज फ्रॉम 280 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर्स. तो ये जो डिफरेंट रेंज रेंज है रेज होती है उसकी जो रेंज होती है 280 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर्स होती है. मेनली जो स्पेक्ट्रम है वो उसको अपन शॉर्ट फॉर्म में वीक बोलते हैं. तो वीक का मतलब वायलेट होता है, इंफ्रा रेड होता है, रेड होता है, ग्रीन होता है, ऑरेंज होता है, और इस प्रकार जो सेवंस जो कलर है वो मेनली जो अपन विजिबल स्पेक्ट्रम है उसके अंदर पाए जाते हैं. और मेनली जो प्लांट है उसके लिए जो विजिबल स्पेक्ट्रम है जिसकी जो रेंज होती है 400 से 700 नैनोमीटर होती है वो मेनली प्लांट के लिए जो फोटोसिंथेसिस है उसके लिए इम्पोर्टेंस रोल रखती है. बिलो 280 नैनोमीटर से मेनली एक्सरेज, गामा रेज एंड कॉस्मेटिक रेज को इन्वॉल्व करते हैं, और 280 टू 390 नैनोमीटर के अंदर मेनली जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन वो रीजन आता है. एंड 400 टू 510 नैनोमीटर से इसके अंदर मेनली जो ब्लू लाइट्स है वो मैक्सिमम होती है. 510 टू 610 नैनोमीटर्स के अंदर मेनली जो ग्रीन लाइट्स है वो प्रेजेंट होती है. एंड 610 टू 7 नैनोमीटर्स जो रेड लाइट है वो मेनली प्रेजेंट पाई जाती है. 700 टू 1000 नैनोमीटर के अंदर मेनली फार रेड एरिया, फार रेड लाइट्स जो इंफ्रारेड रीजंस है वो प्रेजेंट होता है. तो इस प्रकार मेनली जो विजिबल लाइट्स होती है फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन से इसके अंदर मेनली आपका ब्लू लाइट्स, ग्रीन लाइट्स और रेड लाइट्स जो रीजन है वो इन्वॉल्व किया जाता है. फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स एब्जॉर्ब लाइट एनर्जी ओनली इन द विजिबल पार्ट ऑफ द स्पेक्ट्रम. द अर्थ रिसीव्स ओनली अबाउट 4% और अबाउट
5 10 की पावर 20 किलो कैलोरी ऑफ द टोटल सोनार एनर्जी. द रेस्ट इज आइदर एब्जॉर्ब्ड बाय द एटमॉस्फेयर और स्कैटर्ड इनटू द स्पेस. मेनली 40% के अलावा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है वो या तो एटमॉस्फेयर के द्वारा मेनली एब्जॉर्ब कर ली जाती है या स्कैटर्ड हो जाती है इन द स्पेस. ओनली अबाउट 1% ऑफ द टोटल सोलर एनर्जी रिसीव्ड बाय द अर्थ इज एब्जॉर्ब्ड बाय द पिगमेंट्स एंड यूटिलाइज्ड इन फोटोसिंथेसिस. ओनली जो 1% है इसका जो 1% भाग होता है वो ओनली मेनली प्लांट है उसके द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है या पिगमेंट के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है और जो फोटोसिंथेसिस है वो यूटिलाइज होता है. एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा ऑफ क्लोरोफिल्स. मेनली जो क्लोरोफिल है उसका जो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा है एब्जॉर्प्शन ऑफ डिफरेंट वेवलेंथ ऑफ लाइट बाई अ पर्टिकुलर पिगमेंट इज कॉल्ड एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम. मेनली डिफरेंट वेवलेंथ है उसको मेनली एक पर्टिकुलर पिगमेंट के द्वारा मेनली एब्जॉर्ब किया जाता है. ये जो प्रक्रिया है वो मेनली एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम के अंदर आती है. क्लोरोफिल एब्जॉर्ब्स मैक्सिमम लाइट इन द वायलेट ब्लू एंड रेड पार्ट ऑफ द स्पेक्ट्रम्स. तो मेनली जो क्लोरोफिल्स है वो मेनली मैक्सिमम जो लाइट्स होती है वो वायलेट ब्लू एंड जो रेड पार्ट है ऑफ द स्पेक्ट्रम्स मेनली वो एब्जॉर्ब करता है. द एब्जॉर्प्शन पीक ऑफ क्लोरोफिल्स ए आर 410 टू एंड 660 एंड क्लोरोफिल बी इज 452 एंड 642. तो मेनली इनका जो पीक पॉइंट्स है मेनली जो पीक रिएक्शन है वो मेनली 410 410 टू 660 मेनली क्लोरोफिल ए है एंड क्लोरोफिल बी जो है मेनली 452 टू 642 नैनोमीटर रेंज में मेनली इनकी पीक रिएक्शंस इन्वॉल्व होती है. कैरोटीनॉइड एब्जॉर्ब्स लाइट एनर्जी इन ब्लू एंड ब्लू ग्रीन पार्ट ऑफ द स्पेक्ट्रम. मेनली जो कैरोटीनॉइड्स होता है वो मेनली जो ब्लू ग्रीन पार्ट होता है स्पेक्ट्रम्स का वहाँ मेनली जो लाइट एनर्जी है उसको एब्जॉर्ब करने का काम करता है. एंड क्लोरोफिल्स ए क्लोरोफिल्स बी कैरोटीनॉइड्स है उनका मेनली जो वेवलेंथ है उसके अकॉर्डिंग जो मेनली स्पेक्ट्रा है वो डिफरेंट डिफरेंट पाया जाता है और इस एक्शन स्पेक्ट्रा के अकॉर्डिंग मेनली जो मेनली इनकी जो रिएक्शन है वो फोटोसिंथेसिस के अंदर मेनली इन्वॉल्व होती है. तो इस प्रकार मेनली जो लाइट है लाइट का जो कौन सा पार्ट है वो मेनली फोटोसिंथेसिस के लिए मैक्सिमम इम्पोर्टेंस रखता है. ट्रांसफर ऑफ लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब बाई एसेसरी पिगमेंट टू क्लोरोफिल. मेनली जो एसेसरी पिगमेंट्स है उनके एब्जॉर्प्शन के बाद में जो लाइट है वो मेनली क्लोरोफिल्स ए पिगमेंट के अंदर मेनली ट्रांसफर होती है. ऑल पिगमेंट एक्सेप्ट क्लोरोफिल ए आर कॉल्ड एसेसरी पिगमेंट्स और एंटीना पिगमेंट्स. ओनली जो क्लोरोफिल्स ए है उसको मेनली एक्सेप्ट करके और जो ऑल अदर जितने भी जो पिगमेंट्स मिल जाते हैं उनको अपन एसेसरी पिगमेंट्स और एंटीना पिगमेंट्स के नाम से जानते हैं. द लाइट एनर्जी एब्जॉर्ब्ड बाय एसेसरी पिगमेंट इज ट्रांसफर्ड टू क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल्स. द ट्रांसफर ऑफ लाइट एनर्जी फ्रॉम एसेसरी पिगमेंट्स टू क्लोरोफिल ए इज कॉल्ड रेजोनेंस और फोस्टर ट्रांसफर एंड टेक पार्ट्स इन प्राइमरी फोटोकेमिकल रिएक्शंस इन फोटोसिंथेसिस. तो मेनली जो पिगमेंट से क्लोरोफिल ए के अंदर जो जो एनर्जी ट्रांसफर होती है उसको रेजोनेंस और फोस्टर ट्रांसफर्स एंड ये जो मेनली रिएक्शंस है वो फोटोकेमिकल रिएक्शंस के अंदर कन्वर्ट होती है और इस ये प्रक्रिया मेनली फोटोसिंथेसिस के अंदर पाई जाती है. क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल्स आल्सो एब्जॉर्ब्स लाइट एनर्जी डायरेक्टली. मेनली जो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल है वो डायरेक्टली लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकता है. एज ए रिजल्ट ऑफ एब्जॉर्बिंग द लाइट एनर्जी द क्लोरोफिल्स मॉलिक्यूल्स गेट एक्साइटेड. एक्साइटेड स्टेट्स ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स फ्लोरोसेंस और फॉस्फो Regions, the normal state of chlorophyll molecules or atom is called ground state or single states. Mainly जो normal state होती है chlorophyll molecules को उसको ground states और single state बोलते हैं. After light energy mainly ये excited state के अंदर involved हो जाता है. When an electrons of a molecules or an atoms absorbs a quantum of light, it is raised to higher energy levels which is called excited second single states. This state unstable होती है state and a lifetime of 10 की power minus 12 seconds होती है. After that the electron comes to the next higher energy levels by the loss of some of its extra energy in the form of heats. This higher energy levels is called as excited first single state and is also unstable with a half life of 10 की power minus 9 seconds. From the first single state, the excited electron may return to the ground state in two ways.
Firstly, either losing its remaining extra energy in the form of heat or in the form of radiant energy. The second process is called fluorescence. The chlorophyll molecules exit and extra energy in the form of fluorescence lights when they are exposed to incident light. Fluorescence lights is often longer wavelength than the incident light. The excited molecules or the atoms may also lose in its excitation energy by internal convergence and comes to another excited state called as triple states, which is a metastable with a half-life of 10 to the power minus 3 seconds. From the triplet states, the excited molecules or the atoms may return to the ground states in three ways. By losing its remaining extra energy in the form of heat. Second, by losing extra energy in the form of radiant energy. Phosphorescence and the chlorophyll molecules emits phosphorescent light even after the incident radiant light is cut off. The phosphorescent light is of a longer wavelength than incident light and also fluorescent light. Electron carrying the extra energy may be expelled from the molecules and is consumed in some further photochemical reactions and fresh normal electron return to the molecules. After that, quantum requirements and quantum gates. Light rays consist of tiny particles called photons and energy carried by photons is called quantums. The number of photons, quantums required to release one molecule of oxygen in photosynthesis is called quantum requirements. On the other hand, the number of oxygen molecules released per photon of light in photosynthesis is called quantum yield. The quantum yield is always in fractions of one. Warburg firstly found minimum quantum requirements of photosynthesis as 4. It is because the reductions of one molecule of CO2 by two molecules of H2O requires the transfer of 4 hydrogen atoms. The transfer of each hydrogen atoms from H2O to CO2 requires one photon or quantum beads. तो इस प्रकार मेनली जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है वो उसका जो मेनली कौन कौन से जो पिगमेंट्स है वो इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं और जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है वो मेनली किस तरीके से मेनली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उनका जो चेंजेस है वो फोटोकेमिकल रिएक्शन के अंदर होता है वो जो प्लांट है अपना फूड का जो फॉर्मेशन कम्प्लीट करते हैं तो फोटोसिंथेसिस वो मेनली एक प्लांट के लिए बहुत ही ज्यादा असेंशियल इंपॉर्टेंस रखता है और फोटोसिंथेसिस मेनली प्लांट की जो कंप्लीट फूड रिएक्शन है फूड जो रिक्वायरमेंट्स है उसको कंप्लीट करने के लिए फोटोसिंथेसिस नेसेसरी है इसके अंदर मेनली जो क्लोरोफिल कंटेंट्स है उसकी जो प्रेजेंस है वो ज्यादा इंपॉर्टेंस रोल रखती है इसके अलावा जो कई तरह की जो एल्गी है वो भी मेनली फोटोसिंथेसिस करती है लेकिन उसके अंदर मेनली जो पिगमेंट्स है वो डिफरेंट पाए जाते हैं लेकिन जो हायर प्लांट्स है ग्रीन प्लांट्स है उसके अंदर मेनली जो क्लोरोफिल कंटेंट्स है वो मैक्सिमम पाया जाता है फिर मेनली जो फोटोसिंथेसिस है इसके अंदर मेनली जो एनर्जी है उसका कन्वर्जन किस तरीके से होता है मेनली जो पिगमेंट्स है उनकी जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से पाई जाती है और वो मेनली किस तरीके से जो मेनली लाइट एनर्जी है उसको मेनली केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो ये आपका फोटोसिंथेसिस प्लांट के अंदर कई तरीके के जो इम्पोर्टेंस रोल्स है उसके अंदर इन्वॉल्व होता है थैंक यू ऑल स्टूडेंट्स